दोबारा से खेलने जा रहे हैं GTA 5। और जैसे कि आप लोगों को मालूम है कि हमने एक पिछली वीडियोस में देखा था कि हमने एक रोल्स रॉयस चुराई थी, जो कि ये है। और गाइस चुराते टाइम हम पे ये थोड़ी बहुत डैमेज हो गई थी, तो आज हम इसी डैमेज को रिपेयर कराने जाने वाले हैं अपने बैनी के पास। और आज का जो सरप्राइज़ है वो ये है कि आज हम अपना एक नया शोरूम खरीदने वाले हैं, जो कि अपने घर से ज़्यादा दूर नहीं है। तो अभी चलते हैं सीधा रिपेयर कराने अपनी गाड़ी को। तो अभी गाड़ी निकाल लिएगा, इस देख सकते हो सामने से कितनी डैमेज हो चुकी है। और अभी चलते हैं सीधा, मुड़ा लेते हैं पहले इस गाड़ी को। और गाइस देख सकते हो आगे से, देखो गाइस आगे से कितनी डैमेज है। बॉनेट भी खुल गया है। और गाने बंद कर लेते हैं पहले इसके, गाने बंद हो चुके हैं। और अभी चलते हैं सीधा बैनी के पास। गेट खुल गया है अपना, ओके। और चलते हैं सीधा। तो गाइज़ अभी हम अपना एक शोरूम खरीदेंगे, फिर उसके बाद उसमें गाड़ियाँ रखेंगे नई नई सुपर कार्स। बट हम स्टार्टिंग में उसमें सुपर कार्स नहीं रखने वाले। हम स्टार्टिंग में गाइज़ उसमें छोटी मोटी SUVs वगैरह सस्ती सी गाड़ी रखेंगे, क्योंकि गाइज़ हमारे पास इतना पैसा नहीं है कि हम शोरूम खरीद के उसमें लग्जरी गाड़ियाँ भी रख सकें। तो गाइज़ हम पे जितना पैसा है उससे शोरूम ही खरीद पाएंगे, फिर गाड़ियाँ नहीं आ पाएंगी, लग्जरी गाड़ियाँ नहीं आ पाएंगी। बट एक मिनट आराम से निकालते हैं गाइज़। पहले मैं ये बोल रहा था गाइज़ इतनी महंगी गाड़ियाँ नहीं आ पाएंगी जो कि हम ख़रीदना चाहते हैं, जैसे कि फरारी, मैकलेरन, लैम्बोर्गिनी और ये अपनी रोल्स रॉयस। तो गाइज़ अभी अपनी गाड़ी ठुक चुकी है बहुत गंदे तरीके से। तो अभी सीधा चलते हैं अपने बैनी के गराज तक। तो फाइनली गाइज़ अभी हम पहुंचने वाले हैं अपने बैनी के गराज, और वो सामने दिख रहा होगा आपको गराज। और गाइज़ बहुत तेज़ भागती हुई आई है गाड़ी अपनी, और ये है अपना सामने बैनी का गराज। तो अभी सीधा अंदर लेते हैं। और राइट शटर खुलने वाला है, और खुल गया शटर और गाड़ी आ गई अपनी अंदर। और राइट गाइस गाड़ी अपने अंदर आ चुकी है, तो देख सकते हो गाइस। अभी हम आपको दिखाते हैं गाड़ी रिपेयर एंड मॉडिफिकेशन। फाइनली गाइस अपनी गाड़ी देख सकते हो फुल मॉडिफाई हो चुकी है। और अभी सीधा चलते हैं बाहर। और राइट गाइस अभी अपनी गाड़ी बाहर आ चुकी है, तो देख सकते हो गाइस कितनी ज़्यादा प्रीमियम लग रही है और कितनी ज़्यादा बढ़िया भी लग रही है। कलर कॉम्बिनेशन भी बहुत ज़्यादा तगड़ा है और अलॉयज़ भी बहुत बढ़िया है। तो अभी मैं इसकी टेस्ट ड्राइव लेके दिखा देता हूँ, और सीधा चलते हैं अपने शोरूम। तो गाइस देख सकते हो ना कितनी ज़्यादा स्मूथली चल रही है ये गाड़ी। तो अभी सीधा भगा के देखते हैं। और राइट गाइस तो सीधा चलते हैं अपने। गाइस इस रोड पे ना ये गाड़ी भाग नहीं सकती, क्योंकि यार ये रोड ख़राब है। तो एक मिनट गाइस, थोड़ी बची है गाइस टुकने से, ये रोड ख़राब है गाइस। अभी हम आपको हाईवे पे पहुंच के बताते हैं कि कितनी ज़्यादा भाग सकती है ये गाड़ी। तो फाइनली गाइस अभी हम हाईवे पे आ चुके हैं, बट ये मेन हाईवे नहीं है। इसी हाईवे पे अपना जो शोरूम पड़ता है, तो अभी इस हाईवे पे भगा के दिखाते हैं आपको। और राइट तो गाइस देख सकते हो यार ट्रैफिक बहुत है, तो इस गाड़ी की ना टॉप स्पीड हम यहाँ नहीं दिखा सकते, मैक्सिमम स्पीड दिखा सकते हैं। तो देख सकते हो गाइस ड्रिफ्ट मार रही है अपनी गाड़ी। ओ गाइस थोड़ी बच की गाड़ी से। तो अभी चलते हैं सीधा। और गाइस देख सकते हो कितनी तेज़ भाग रही है, 150 तक पहुँच जाती है गाइस। देख सकते हो 100 प्लस करती है। और राइट गाइस तो अभी हम चलते हैं शोरूम। और देख सकते हो गाइस ये ना छोटी मोटी बाइक्स लेके इधर उधर से निकल आते हैं, और इसी में अगर अपनी गाड़ी अगर स्पीड चल रही होती ना, तो गाइस हाल मिल जाती अपनी, बेफालतू में गाड़ी ख़राब हो जाती है यार। इसीलिए ना मैं इस रोड पे ना मैं तेज़ नहीं भगा रहा। और अभी आगे से थोड़ा लेते हैं लेफ़्ट, फिर चलते हैं सीधा। गाइस ये आ गया अपना शोरूम का रास्ता। तो अभी सीधा चलते हैं और पहुंचते हैं अपने शोरूम। तो फाइनली गाइज अभी हम पहुंचने वाले हैं अपने शोरूम। गाइज वो ऊपर दिख रहा है आपको, वो अपने शोरूम का ही है। और अभी पहुंचने वाले गाइज देख सकते हो कितनी तेज़ भाग लेके है गाड़ी। कितनी छोटी सी गाड़ी है बट भगा बहुत तेज़ रहा है इस रूट पे। और राइट अभी ये आगे है पार्किंग, और अभी अपनी रोल्स लगाते हैं पार्किंग में। तो ये है पार्किंग, पहले पीछे हो देख सकते हो गाइज छोटी मोटी रोड है, उस पर भी भगा रही है ये लोग। तो अभी छड़ गई है अपनी, तो यहीं रोकते हैं अपनी गाड़ी को। तो आ गए हैं बाहर और अंदर चलते हैं और देखते हैं क्या क्या फॉर्मेलिटीज़ हैं इन लोगों की। तो अपना जो भी पेमेंट है वो पेमेंट करते हैं और ख़रीदते हैं ये शोरूम। तो पहले चढ़ लेते हैं, इसकी सीढ़ियाँ बहुत ख़राब हैं। और अभी आ चुके हैं हम अंदर, और इस साइड देख लेते हैं इस साइड क्या है।
साइड आई थिंक मुझे वो लग रहेगा इस रिपेयरिंग का सिस्टम है कुछ, या इधर रिपेयरिंग का ही है। इधर थोड़ी कार्स खड़ी हुई हैं रिपेयर होने के लिए, कबाड़ भी खड़ा हुआ है और ये रखे हैं अलॉयज इधर, और इधर कुछ नहीं है। तो यहाँ कुछ नहीं है, इधर अपना कोई मतलब नहीं है। तो अभी चलते हैं सीधा ऑफिस। पहले उधर देख लेते हैं उधर क्या है। इसका रास्ता आई थिंक मुझे बहुत लंबा लग रहा है, तो रास्ता भी देख लेते हैं एक बारी। इस देख सकते हो कितना बड़ा है, 2 ट्रेलर खड़े हुए हैं, 2 ट्रक्स खड़े हुए हैं। और मैं एक बारी ट्रक पे चढ़ के दिखा देता हूँ आपको कि इसका रास्ता कितना बड़ा है। आगे से होके गाइस देखो, आगे से होके यहाँ से घूमता हुआ वहाँ उधर उतरा हुआ है। इस देख सकते हो यहाँ बगल में भी एक रोड है, यहाँ नहीं उतारा इन लोगों ने, वहाँ इतना घुमा के गाड़ी ले जाएंगे। बट कोई नहीं, अपना जब हो जाएगा तो इसका एक शॉर्ट वे निकालेंगे। तो अभी सीधा भागते हुए चलते हैं, इसका ऑफिस देखते हैं। ऑफिस में इसका मैनेजर होगा। तो अभी ये इधर ऑफिस है आई थिंक। और गाइस ये मुझे पैसे लग रहे हैं, देख सकते हो कितने सारे पैसे रखे हुए हैं ये। और ये खड़ा हुआ है मैनेजर। अभी चलते हैं और इनसे बात कर लेते हैं। तो फाइनली गाइस हमारी इनसे बात तो हो चुकी है, और ये बोल रहे हैं कि ये जो गाड़ियाँ हैं शोरूम की, वो गाड़ियाँ ये हमें नहीं देने वाले, क्योंकि ये बोल रहे हैं कि ये कोई नया शोरूम खोलेंगे, उसमें ये अपनी लग्जरी गाड़ियाँ एक्सपोर्ट करा लेंगे, और ये सुपर बाइक्स भी। तो ये हमें कुछ नहीं मिलने वाला। बट ये जितना बड़ा शोरूम है ये सब हमें मिलने वाला है, और इसका रिपेयरिंग सब हमें मिलने वाला है, और इसमें हम कुछ वर्कर्स भी रखेंगे। तो गाइस देख सकते हो कितना ज़्यादा बड़ा शोरूम है ये। और अभी सीधा चलते हैं अपने घर। तो फाइनली गाइस देख सकते हो कितना ज़्यादा बड़ा शोरूम है, और ये छोटे लकड़ी के ये लगे हुए हैं गाइस, ये हम सब हटवा देंगे, और यहाँ एक बढ़िया सा रास्ता निकलवाएंगे, बढ़िया पार्किंग रखेंगे। और ये खड़ी हुई है गाइस अपनी रोल्स रॉयस। तो अभी सीधा चलते हैं अपने घर। तो गाइस देख सकते हो गाइस कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है ये शोरूम। तो अभी हम कल आएंगे। और अगर गाइस आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।